अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज जो है हम पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान बॉर्डर की तरफ जा रहे हैं। मेरे साथ मेरा बेटा मुजीब भी है और आगे जो है मेरा एक दोस्त है समी बोर्ड बाज़ार में, वो हमें ज्वाइन करेंगे और हम बस आज जा रहे हैं। आपको ये नज़ारे भी दिखाएंगे। रास्ते में बड़े अच्छे खूबसूरत पहाड़ और नज़ारे आते हैं, तो चलते हैं। बस अल्लाह से दुआ है कि खैरियत से हम पहुंच जाए फिर वापस आ जाएं। हम पेस्ट्री चौक पहुंच गए हैं पेशावर। उसके बाद थोड़ा आगे फिर इंशाल्लाह पेशावर को क्रॉस करके आगे जमरोद की तरफ और फिर पहाड़ों में। आगे जो है हमारे साथ समी साहब और उसका भाई जा रहा है। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। हमारे साथ दिखा रहा है, ये है समी और उसका भाई। नाम तो मुझे पता नहीं है, क्या नाम है? समझ आओ, मुझे ज़्यादा लगा। हम जो है कारखानों मार्केट में पहुंच गए हैं, जिसमें दुनिया जहान की बाहर की चीज़ें जो है मिलती हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स से लेकर कारपेट्स और मतलब दुनिया जहान की चीज़ें, LCDs, LEDs, ACs, मतलब हर चीज़ इधर जो है बाहर की जो है वो मिलती है। आप ज़रा इसको कर लें। अच्छा, हम पेशावर के हदूद से अभी निकल गए हैं। ये ऊपर देखे जलालाबाद काबल, इसी रास्ते से, मतलब हम तो वैसे भी अफगान पाकिस्तान बॉर्डर जा रहे हैं, तो इसी रास्ते पर ही जलालाबाद काबल है। फिर आगे बॉर्डर के ऊपर उस तरफ, और वो सामने पहाड़ नज़र आ रहे हैं, उसी पहाड़ों में से जाने हैं हम। और ये जो है हम जमरोद बाज़ार से गुज़रते हुए जो मशहूर बाब खैबर है, ये सामने बाब खैबर की इमारत है तारीख़ी, इससे गुज़र रहे हैं।
पहाड़ जो है अभी शुरू हो गए और अभी जो है ना चढ़ाइयाँ उतराइयाँ तो नहीं होगी, चढ़ाइयाँ होगी, ये शुरू होंगे अभी। खूबसूरत नज़ारे इंशाल्लाह। चलें जरा। ये आगे असम्बली साहब जा रहे हैं और आगे ये जो है रेलवे पुल नज़र आ रहा है जो अंग्रेज़ों के ज़माने से बना है। पहले सर्विस हुआ करती थी पेशावर से लंडी कोतल, लेकिन अब ये सर्विस बंद हो गई है। आगे बड़े बड़े खूबसूरत नज़ारे इसमें आते हैं, मतलब इसमें टनल्स है जो अभी बंद हो गए हैं। नहीं, टनल्स तो बंद नहीं है लेकिन रेलवे ट्रैक सही नहीं है। तो हुकूमत को चाहिए कि ये सर्विस दोबारा शुरू करें। पेशावर टू लंडी कोतल बड़े खूबसूरत नज़ारे होते हैं उसमें। अभी हम बॉर्डर की तरफ रवा दवा हैं। ये सारे ट्रक अफ़गानिस्तान से आ रहे हैं सामान लेकर, और कुछ ट्रक जो है वो पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान जाते हैं इधर से भी सामान लेकर, क्योंकि उनके पास समंदर नहीं है तो उनका जो ट्रेड होता है वो पाकिस्तानी बंदरगाहों के ज़रिए होती है।